तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्या चीज़ के लिए। यहाँ पे जो हमारा टाइमर होता है वो हम कैसे लगाएंगे और कैसे इसको सेट करेंगे, यानी कि जो है पावर पॉइंट में इस टाइमर को कैसे क्रिएट करेंगे, बनाएंगे, वो भी आसान शब्दों में। ठीक है, जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे एक टाइमर बना हुआ है, देखिए ये घूम रहा है। इस तरह जो है हम टाइमर बनाना यहाँ पे आपको बताएंगे। ठीक है, तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले हमको पावर पॉइंट ओपन करना होगा। तो देखिए मैं यहाँ से पावर पॉइंट ओपन कर लेता हूँ। आपके अगर लैपटॉप में पावर पॉइंट है या कंप्यूटर में तो उससे आप आसानी से इसको क्रिएट कर सकते हैं, नहीं है तो उसको आप डलवाइए। ठीक है, जब भी पावर पॉइंट ओपन किया जाता है तो ऐसा इंटरफेस आता है। लेआउट में जाइए और यहाँ से ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले लीजिए। ठीक है, तो इतना लेने के बाद में आप देखिए ये पेज जो है हमारा वाइट है, तो इसको सबसे पहले हमको ब्लैक करना होगा। तो इस पेज पे राइट क्लिक करेंगे और चल जाएंगे यहाँ पर फॉर्मेट बैकग्राउंड पे। यहाँ पे जाने के बाद में हमको यहाँ पे कलर पे क्लिक करेंगे और इसमें से ब्लैक चूज कर लेंगे और यहाँ से क्लोज कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा पेज क्या हो गया, ब्लैक हो गया। तो यहाँ से ध्यान से देखिएगा, मैं जैसे जैसे बताता हूँ आप यहाँ से बनाते जाइएगा, आपका जो है यहाँ पे काउंट डाउन टाइमर तैयार हो जाएगा। अब देखिए इसके लिए क्या करना होगा, हमको एक शेप लेना है। शेप लेने के लिए इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ से शेप्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो हमारा दिया हुआ है ओवर, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपने कीबोर्ड से कंट्रोल और शिफ्ट दबाए हुए इसको ड्रैग करना है। ठीक है, ताकि ये जो है बराबर हो और इसको उठा के यहाँ से बीच में रख सकते हैं। अब देखिए ये जो है सेंटर में है कि नहीं इसका पता में कैसे चलेगा, तो यहाँ से एक ऑप्शन आपको ओपन होगा फॉर्मेट। ठीक है, तो फॉर्मेट में जाएंगे, यहाँ से अलाइन पे जाएंगे और यहाँ से सेंटर कर लेंगे और फिर से अलाइन पे जाएंगे और इसको मिडिल में कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा सेंटर में आ गया। अब देखिए यहाँ से क्या करना है, एक और हमको शेप ले सकते हैं या इसको हम लोग डुप्लीकेट कर सकते हैं। ठीक है, तो डुप्लीकेट करने के लिए यहाँ से कंट्रोल के साथ डी प्रेस कीजिएगा, एक और यहाँ से डुप्लीकेट हो जाएगा। फिर इसको हम लोग शिफ्ट और कंट्रोल के साथ छोटा कर लेते हैं। ठीक है, और इसको भी यहाँ से मिडिल कर लेते हैं और सेंटर और मिडिल कर लेते हैं। तो ये हमारा हो गया, और छोटा करना चाहे तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं। तो ये हमारा इतना हो गया। अब देखिए इसमें जो भी हमको कलर कौन सा डालना है, ब्लैक डालना है, तो हम यहाँ से भी डाल सकते हैं। शेप पे जाएंगे और यहाँ से ब्लैक ले लेंगे। ठीक है, अब यहाँ से पीछे वाला जो हमारा इमेज था इसका हम लोग क्या करते हैं, आउटलाइन जो है हटा देते हैं, नो कलर कर लेते हैं। अभी हमारा इतना काम जो है हो गया। अब क्या करना है, इस दोनों फिगर को एक साथ सेलेक्ट करना है। ठीक है, देखिए अगर सेलेक्ट नहीं होता है तो पीछे वाले को क्लिक कीजिए और कंट्रोल दबाइए रहिए और बीच में क्लिक कीजिए। ये हमारा दोनों शेप क्या हुआ, सेलेक्ट हो गया। ठीक है, अब क्या करेंगे, जाएंगे एनिमेशन पे। एनिमेशन पे जाने के बाद में हमको यहाँ पे मिल जाएगा व्हील एनिमेशन। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, हम लोग क्लिक करके यहाँ से लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा मतलब दोनों पे एक एनिमेशन जो है लग गया है। ठीक है, व्हील एनिमेशन। अब देखिए इसको हम लोग प्ले करके देख लेते हैं कैसा दिखाई देता है। प्ले करने के लिए एनिमेशन पैनल पे जाएंगे और यहाँ से प्ले कर लेंगे। देखिए अभी हमारा ऐसा आ रहा है। ठीक है, देखिए एक बार ही नाच रहा है। हमको यहाँ पे टाइमर लगाना है, क्या चीज़, कम से कम 5 सेकेंड का। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो है हमको ओवर यहाँ पे दिख रहा है थर्ड और फोर्थ, तो हम लोग को फोर्थ पे यहाँ पे एक दिखेगा कोना पे एरो, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ से जाएंगे इफेक्ट ऑप्शन पे और यहाँ पे जाने के बाद में यहाँ पे 3 ऑप्शन खुलेगा, इफेक्ट, टाइमर और टेक्स्ट एनिमेशन। तो टाइमिंग पे जाएंगे और यहाँ से हम टाइमिंग सेट करेंगे। ड्यूरेशन पे क्लिक करेंगे और 1 सेकेंड कर लेंगे और यहाँ पे जो है रिपीट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से 5 सेट करेंगे। ठीक है, 5 सेट करने के बाद में ओके कर लेंगे। अब देखिए ये 5 बार लगातार ये घूमता रहेगा। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट काम हो गया। अब सेकेंड काम देखिए हम क्या करेंगे। सेकेंड काम जो है हमको यहाँ पे टाइमिंग लेना है। तो टाइमिंग लेने के लिए हम जाएंगे क्या चीज़, होम में, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स लिखिए और कहीं भी ड्रॉ कीजिए। ठीक है, ड्रॉ करने के बाद में इसमें क्या कीजिए, आप लिख लीजिए 5 टाइम लेना है तो 5 कर देते हैं। इसको हम लोग क्या करते हैं, सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से इसका कलर चेंज कर लेते हैं।
वाइट कर लेते हैं, ठीक है। और इसका साइज यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं। साइज बढ़ाने के लिए आप यहाँ से ले लीजिएगा क्या चीज़, कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन कीजिएगा, ये आपका साइज जो है बढ़ जाएगा, ठीक है। इसको यहाँ से खींच लेते हैं, ये हमारा हो गया। अब इसको उठा के हमको क्या करना है, इसके सेंटर में रखेंगे। ये हमारा सेंटर में आ गया, ठीक है। यहाँ से इसको भी हमें सेंटर में रखना है। फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइन पे जाएंगे और सेंटर कर लेंगे और यहाँ से मिडिल कर लेंगे, ठीक है। तो हमारा आ गया। अब इसमें हमको एनिमेशन लगाना है, तो इसको सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में जाएंगे क्या चीज़ में, एनिमेशन में। एनिमेशन में जाने के बाद में फर्स्ट हमारा एनिमेशन लगाना है एपियर, ठीक है। इस पर क्लिक कर लेंगे, ये हमारा एनिमेशन लग गया। उसके बाद में इसका पहले हम लोग काम कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे इसको कंप्लीट करके क्या करेंगे, यहाँ पे दिया हुआ है स्टार्ट पे ऑन क्लिक को हटा के यहाँ पे विथ प्रीवियस कर लेंगे और इसका समय यहाँ से क्या करेंगे 1 सेकेंड कर लेंगे, 0.01, ठीक है। यहाँ से कर लेंगे इतना। नेक्स्ट हमारा एक और यहाँ पे एनिमेशन लगाएंगे, वो एनिमेशन होगा, यहाँ पे जाएंगे ऐड एनिमेशन में और यहाँ पे लास्ट में है डिस्पेयर का, इस पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। एपियर और डिस्पेयर दोनों लगा लेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ से इस पे क्लिक करेंगे और इसको भी क्या करेंगे, यहाँ से विथ प्रीवियस पे क्लिक करेंगे और इसका यहाँ से समय कर लेंगे 1 सेकेंड, ठीक है। यानी कि 0. यहाँ से 01.00 करके इंटर कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारा लग गया। अब इसको हम लोग प्ले करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे हमारा प्ले हो रहा है। अब इसी तरह हमको क्या करना है, 4 और बनाना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद में कंट्रोल डी कीजिएगा, इसका एक डुप्लीकेट हो जाएगा, इसको उठा कर अलग रखिएगा। इससे क्या फ़ायदा होगा, आपका एनिमेशन इसमें और लगाया मिल जाएगा, ठीक है। केवल आपको करना क्या है, यहाँ से इसका यहाँ से नंबरिंग चेंज कर देना है, ठीक है। यहाँ से इसको 4 कर लीजिए। अब करने के बाद में क्या कीजिए, यहाँ से इसको इसमें कुछ चेंजिंग कर लीजिए। ये हमारा फर्स्ट वाला ठीक है, इसको कर लीजिए 1 मिनट, ठीक है। 1 सेकेंड 0.00 इंटर कीजिए, ये हमारे इसके लाइन में आ जाएगा और इसको कर लीजिए 2 सेकेंड, यहाँ से घुमा लीजिए, ठीक है। और ये जो रहेगा आपको विथ प्रीवियस सभी में रहेगा। अब इसको हम लोग सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से कर लेते हैं क्या चीज़, फॉर्मेट में जाके सबको सेंटर और मिडिल, यहाँ से सबको कर लीजिएगा। सब इस पे जो है एक पे एक चढ़ जाएगा। फिर कंट्रोल डी कीजिएगा, एक और डुप्लीकेट हो जाएगा, इसको उठा के रख लीजिए बाहर। इसमें आपको देना है क्या चीज़, 3 लिखिए और इसमें भी सेम वही काम करना है। यहाँ से इसको कर लेना है, फर्स्ट वाले को एनिमेशन में जाके 2 और इसको नीचे वाले करना है 3, ठीक है। केवल यहाँ से टाइमिंग जो है आपको चेंज करते जाना है और अब सेट करते जाना है। इसको भी क्या कीजिए, यहाँ से सेलेक्ट कीजिए, फॉर्मेट में जाके मिडिल लाइन सबको करते रहिए, ठीक है। फिर से कंट्रोल डी कीजिए, एक और डुप्लीकेट हो जाएगा, इसको भी उठा कर रखिए। 3 हमारा हो गया है। अब यहाँ से इसको 2 कीजिए। 2 करने के बाद में सेम वही चेंजिंग करना है। इसको क्या करना है, आपको एनिमेशन में जाइए और टाइमिंग इसका 2 सेकेंड है, 3 सेकेंड कर लीजिए, ठीक है। और इसका यहाँ से 4 सेकेंड कर लीजिए। अब इसको उठा के क्या कीजिए, आप सेलेक्ट कीजिए, फॉर्मेट में जाके यहाँ से सेंटर और मिडिल, बस यहाँ से 2 हो गया। एक और कंट्रोल डी कीजिए और इसको उठाइए, फिर से लाइए यहाँ पे बाहर और यहाँ पे क्लिक करके इसको हटा के 1 कीजिए, ठीक है। सेम वही काम करना है। फर्स्ट एनिमेशन में आपको जाना है और यहाँ से करना है
एनिमेशन आपका सब लगा हुआ है ऑलरेडी, क्योंकि मैंने जो है केवल यहाँ पे एनिमेशन जिसमें लगा है उसी का डुप्लीकेट कर रहे हैं। नया से बनाइएगा तो सब में आपको करना पड़ेगा। इसको भी क्या करना है, हमको सेलेक्ट करना है और फॉर्मेट में जाना है और यहाँ से भी सेंटर मिडिल, फिर से Ctrl+D। आप चाहे तो सबको एक साथ बना के भी कर सकते हैं और इसको कर लीजिए क्या चीज़ 0, ठीक है। और इसको कीजिए यहाँ से, देखिए इसमें जो है लास्ट में आपको थोड़ा सा चेंजिंग करना पड़ेगा, क्योंकि 0 के बाद हमको कुछ और नहीं टाइप करना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको तो टाइमिंग यहाँ से बढ़ाएंगे, एनिमेशन में जाइए और यहाँ से 4 से 5 कर लीजिए, ठीक है। और ये जो टाइमिंग है इसको आप लोग कर लीजिए क्या चीज़ 0, ठीक है, क्योंकि इसके बाद हमको आगे नहीं बढ़ना है। और इसको उठाइए और डाल दीजिए क्या चीज़ में, वहीं सेंटर और मिडिल में, सेंटर मिडिल। अब चलिए इसको प्ले करके दिखा देते हैं। यहाँ पे प्ले पे क्लिक करते हैं, देखिए हमारा यहाँ पे ये राउंडिंग होने लगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जाएंगे, फॉर्मेट में चले गए हैं, सेव कलर पे जाएंगे, यहाँ से जाएंगे मोर फिल कलर पे, स्टैंडर्ड पे, और जो कलर हमको चाहिए वो यहाँ से लेके ओके कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से प्ले करके देख लेंगे। अब इस तरह आपको जो है अच्छा नहीं दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, एक मतलब साउंड इफेक्ट लगाएंगे। साउंड इफेक्ट कैसे लगाएंगे, आपको फर्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे जो यहाँ पे दिया हुआ है, और यहाँ पे जो है इस एथी पे क्लिक करना है, यहाँ पे जो एरो है, और यहाँ पे इफेक्ट ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा साउंड का, इस पे क्लिक कीजिए और यहाँ से जो भी साउंड आपको पसंद पड़े वो ले लीजिए। मैंने यहाँ से ऑलरेडी साउंड एक बना के रखा हुआ है बीप का, तो इसको मैं यहाँ से ले लेता हूँ। इस तरह मैं यहाँ से सभी पे लगा देता हूँ साउंड। आप ऊपर से भी इफेक्ट लगा सकते हैं साउंड का, लेकिन वो जो है सभी एनिमेशन पे एक साथ लग जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको अलग अलग एनिमेशन पे अलग अलग साउंड लगाना है, इसलिए आप जो है यहाँ से अगर अलग अलग आपके पास साउंड है तो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने लगा दिया, ठीक है। अब चलिए इसको हम प्ले करके दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जाते हैं प्ले पर, तो देखिए इस तरह हमारा एनिमेशन यहाँ से दिखेगा, ठीक है। अब इसको हम लोग क्लोज करते हैं और यहाँ से सेव करना है तो सेव पे जाइए और यहाँ से सेव एज पे जाइएगा, यहाँ पे क्रिएट ए वीडियो पे जाइएगा और यहाँ से क्रिएट पे क्लिक कर दीजिएगा। या आपको लोकेशन पूछेगा कि आपको सेव कहाँ करना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसका नाम सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ से डेस्कटॉप पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओके करता हूँ। देखिए यहाँ पे हमारा वीडियो यहाँ पे क्रिएट होने लगा, ठीक है। ये जहाँ यहाँ पे पहुँच जाएगा तो हमारा वीडियो क्रिएट हो। एक और हमने यहाँ पे एनिमेशन तैयार किया हुआ है, इसको हम आपको तब तक दिखा देते हैं। ये वाला एनिमेशन, ठीक है। तो ये थोड़ा उससे भी हाई है। इसमें क्या है, जैसे ही आप यहाँ से रन कराएंगे तो यहाँ पे आपको पूछेगा कि 5 सेकंड का चाहिए या 10 सेकंड का। तो आपको जो चाहिए उस पर क्लिक कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे ये जो है अपना वर्क करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो ये जो है हम एक और वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो बताएंगे, उसमें आपको दिखा देंगे। अगर 10 सेकंड पे आपको क्लिक कीजिएगा तो 10 सेकंड वाला एनिमेशन चलने लगेगा। तो इस तरह जो है आप यहाँ से बना सकते हैं। आई होप कि आपको जो है यहाँ पे समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।